सबसे बड़ी बात तो ये है कि जी मैं नाम कमाना चाहता हूँ कि मेरे गांव का नाम निकले। मेरे गांव का नाम बंसीपुरा है, मेरे गांव को कोई जाने, कोई ये मैं गाय वहाँ से लेकर आया हूँ बंसीपुरा से। तो मेरे को ये शौक है, पैसा कमाना कम, शौक कमाना ज़्यादा है। तो दोस्तों आइए देखते हैं मंद डेयरी फार्म जगरांव पंजाब का एक और वीडियो। हमने इनकी काउज़ की मिल्किंग का एक वीडियो आपके साथ कल शेयर किया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस दर्शकों का मिला है। इस वीडियो में हम इनकी कुछ एक और शानदार पशुओं को देखेंगे। इस फार्म की जो विशेषता है हमने आपके साथ पहले भी शेयर किया है कि यहाँ पर मिल्किंग करके आप पशु ले सकते हैं, यानी कि पूरी तसल्ली होने के बाद ही आप गाय खरीदें। ये निश्चित ही वन ऑफ द बेस्ट फार्म्स है जो अभी तक हमने कवर किया है और यहाँ पर पशुओं की रेटें भी काफ़ी वाजिब बताई है। इन्होंने फार्म अभी शुरू किया है और इन्होंने अपना अभी मकसद जो बताया है वो है नाम कमाना। प्रॉफिट इनके लिए मायने नहीं रखता है। तो आइए इस वीडियो को पूरा देखते हैं और इनके अच्छे पशुओं के बारे में ज़्यादा जानकारी लेते हैं। खड़ी को ड्रम भर ला के हाँ। अभी 1 घंटा पहले इनकी मिल्किंग की है जी, टाइम से 1 घंटा पहले। अच्छा, अभी टाइम 4 बजे हैं तो ये मतलब 5 बजे इसके 12 घंटे होने थे। हाँ जी हाँ, 5 बजे इसके 12 घंटे होने थे। तो 13 किलो 168 ग्राम, मतलब वही लगभग ये 15 किलो की, एक 30 किलो की लगभग इसकी एवरेज है। अभी 1 घंटा पूरा मिल्किंग के लिए, मिल्किंग का बाकी था। क्योंकि उसके बाद मिल्किंग दिखाएंगे। किसने निकाला है जी? लीटर 365 ग्राम है। 27 किलो 365 ग्राम दोनों गायों का। हाँ। एक जोड़े का है। इसने 14 से ऊपर निकाला है जी। ये 14 किलो के लगभग आया है। 2 दांत बछड़ी है जी। 2 दांत बछड़ी ने दिया 14 किलो दूध। अभी 1 घंटा बाकी है इसका। 1 घंटा बाकी है। वही लगभग ये भी 30 किलो इस टाइम पे चल रही है। 30 पे चल रही है। भाई साहब, जो आपकी ये दोनों गायों ने लगभग 27.5 किलो दूध निकाला है 11 घंटे का, और इस टाइम पे ये डाइट क्या दे रहे हो इनको? इनको डाइट देते हैं जी, एक तो साइलेज देते हैं। अच्छा। ओके, और एक अच्छी फीड है जो हम अपना ही फार्मूला बनाया हुआ है वो डालते हैं इनको। अच्छा। और साथ में अभी मानो कि सुबह इनको दलिया दिया है थोड़ा थोड़ा। हाँ। कुछ और नहीं देते अभी। कितना दलिया टोटल वेट कितना लग जाता होगा एक एक गाय के ऊपर? किस चीज़ का जी? जो टोटल ये दाना दलिया जो है सारा मिक्स करके जो देते फीड हो? 10 से 12 किलो फीड खाती है जी, जो अच्छी गाय दूध वाली होती है। अच्छी गाय दूध वाली 10 किलो या 10 से 12 किलो तक 12 की किलो खाती है। और मानो 20 किलो साइलेज, 20 किलो के आसपास साइलेज है। 20 किलो के आसपास साइलेज खाती है। और मानो कि भूसा खाती है 5 केजी साथ में। 5-4 किलो भूसा खा जाती है। हाँ जी हाँ। और पानी दिन में 5-6 बार पानी पिलाना चाहिए इनको। अगर खुली है तो फिर तो इससे भी ज़्यादा, ये फार्म में जाएगी ना खुली रहकर, हाँ जी हाँ जी, इससे भी ज़्यादा दूध देगी, क्योंकि वहाँ जाके खुले में आराम से खाएगी पिएगी बैठेगी। हमने तो यहाँ बांध के रखी है ना। खुले में ज़्यादा दूध देती है। बाकी अभी इनका पीक टाइम भी नहीं है जी, 5-5 दिन की 4-4 दिन की ब्याई है। तो अच्छा। पीक टाइम पे मेरे हिसाब से ये 40+ जाने की इनकी आस्था है। अच्छा अच्छा। तो इस टाइप की गाय किसी को लेनी हो तो उसके लिए आपका फ़ोन नंबर बताओ। 9592261416। एक हमारा 9915204131। गांव कौन सा जी? बंसीपुरा गांव है जी। हाँ। तहसील जगरांव है। हाँ। जिला लुधियाना। आपका नाम क्या है? मेरा नाम जगदीप सिंह दीपा है जी। अच्छा अच्छा। तो मेरी सभी से यही रिक्वेस्ट है जी, एक तो PDFA आ रहा है। अच्छा। मेला जो जगरांव में लगता है। हाँ। 7, 8, 9 दिसंबर को लग रहा है। तो कृपया सभी वहाँ पहुँचे। एक तो आपको ब्रीड की नॉलेज होगी, ठीक है, आप अच्छे एनिमल ले सकोगे, क्योंकि आज के टाइम में बहुत ज़्यादा धोखाधड़ी हो रही है। जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनके साथ बहुत ज़्यादा धोखाधड़ी हो रही है। आप अच्छे एनिमल लो
ब्रीड की पहचान करो। सबसे बड़ी बात तो ब्रीड क्या है। अगर आप इतने पैसे लगा रहे हो, लोन ले रहे हो, तो वो पैसा दूध से ही वापस होगा। ऐसे लोन किसी चीज़ से नहीं वापस होगा कि आप कोई चीज़, ये दूध निकलेगा उसी से ही आपका पैसा वसूल आपको होगा। अच्छा अच्छा। तो मेरी यही बेनती है कि आप ब्रीड के एनिमल लो, जैसे मैंने आपको दिखाए। इससे भी अच्छे होंगे लोगों के पास, ऐसी बात नहीं है कि मेरे पास ही है, सभी के पास इससे भी अच्छे होंगे। कहीं से भी लेने हैं, अच्छे एनिमल परचेज किए हैं। पंजाब में कितने लीटर तक की मैक्सिमम गाय है इस टाइम पे? मैक्सिमम जहाँ फार्मों में तो मानो जी 70 लीटर तक की भी गायें हैं, 70 प्लस की भी गायें होगी अभी फार्मों में। लेकिन जो ज़्यादा है, जो बाहर जाती है तापमान झेलने के लायक, मेरे हिसाब से 30 से 40 लीटर की गायें बाहर जाएँ तो अच्छा है। उसके बाद आप खुद अपनी ब्रीड बनाओ, अच्छे अच्छे सीमन लगवाओ, तो इससे मानो कि आपका फार्म लंबा चलेगा। ब्रीड के हिसाब से होता है जी फार्म। तो आप भी पीडीएफए के मेंबर हैं जी? नहीं जी, मैं पीडीएफए का मेंबर नहीं हूँ, मैं तो ये सेल परचेज का काम करता हूँ। अच्छा। लेकिन मेरे को शौक है नाम कमाने का। अच्छा। पैसा कमाने का कम है, नाम कमाने का ज़्यादा है। कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जी मैं नाम कमाना चाहता हूँ कि मेरे गांव का नाम निकले। मेरे गांव का नाम बंसीपुरा है, मेरे गांव को कोई जाने। कोई ये मैं गाय वहाँ से लेके आया हूँ बंसीपुरा से, तो मेरे को ये शौक है। पैसा कमाना कम, शौक कमाना ज़्यादा है जी। ठीक।